बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू गाइस। तो जिस तरीके से आप लोग जानते हैं कि यार रमज़ान स्टार्ट हो चुके हैं गाइस, और रमज़ान के अंदर यार मीठे दही बड़े नहीं खाए ना तो मतलब क्या खाया यार। बहुत लोग तो यार बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं, और मैं आप लोगों को बाजार के दही बड़े जो है ना मिनटों में घर में बनाना सिखाऊंगी, जो कि बहुत ज़्यादा ईजी भी और बहुत ज़्यादा मज़ेदार से बन के रेडी हो जाएंगे। तो बूंदी जो है ना गाइस आप लोगों ने ना यार बाजार से खरीद लेनी, क्योंकि रमज़ान की अफ्तारी में ना बहुत शॉर्ट टाइम होता है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को यार सजेस्ट करूँगी कि आप लोग वो बूंदी जो है ना वो बाजार से खरीद लीजिएगा। इसके बाद आप लोगों ने यार दही डाल दी है तकरीबन आधा पाव। इसके बाद जो है ना आपने कोई सी भी क्रीम उठा के पैक करी हुई डाल दी है। और इसके बाद गाइस आप लोगों ने चीनी जो पिसी हुई है ना वो डाल के ना इसको ना अच्छी तरीके से ना मिक्स करना, फेंटना शुरू कर देना। इस तरीके से आपकी बड़े मज़ेदार सी ना यार सॉफ्ट सी ना बन के रेडी हो जाएगी। अब इसके बाद जो गाइस हमने जो बूंदी ली थी उसको आपने गर्म पानी में अच्छी तरीके से सॉफ्ट कर लेनी है। और यहाँ पे देख सकते हैं बस इसको मिक्स करके ना गाइस आपने ऊपर चाट मसाला और पापड़ी छिड़क देनी है। आपकी बड़े मज़ेदार से दही बड़े बाजार जैसे यार घर में बन के रेडी हो जाएंगे। तो बस खाओ पियो मज़े करो और इनको एंजॉय